हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय न्यू रेसिपी वीडियो। आज हम आपके लिए आंवले से बनने वाली टेस्टी रेसिपी लेकर आए हैं जो बहुत इजी है। तो चलिए शुरू करते हैं। हमने आंवले लिए हैं कुछ। ये आंवला फ्रेश है तो इसको हम सबसे पहले बॉईल करेंगे। तो देखिए, बॉईल करने के बाद हमने इसके जो बीज हैं निकाल लिए हैं, इसके छिलके भी निकाल लिए हैं देखिए। और इसको हम मिक्सी जार में पीसेंगे। तो इसे मिक्सी जार में थोड़ा थोड़ा ऐड करके इसे पीसेंगे। इसमें हम थोड़ा सा पानी डालेंगे, जितनी ज़रूरत हो उसमें इतनी पानी डालेंगे हम इसमें, और इसको हम पीस लेंगे। तो देखिए, आंवले का हमारा पेस्ट बन गया है। ऐसे हम सारे आंवले का ऐसे पेस्ट बना लेंगे। तो देखिए, हमारा सारे आंवले पिस गए हैं। अब करेंगे गैस ऑन और रखेंगे कढ़ाई जिसमें हमें बनानी है हलवा। आज हम आंवले का हलवा बनाने जा रहे हैं। तो इसमें हम रिफाइंड तेल थोड़ा सा ऐड करेंगे। अगर आपके पास घी हो तो घी भी ऐड कर सकते हैं। और इसमें थोड़ा सा जीरा हमारा चटक जाएगा तो इसमें हम आंवले का जो पेस्ट बनाए हैं उसको इसमें डालेंगे और इसको भूनेंगे 2 से 3 मिनट। अगर आपको रेसिपी पसंद आ रही तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। कमेंट कीजिएगा और शेयर कीजिएगा हमारे वीडियो को, बेल आइकन प्रेस कीजिएगा। इस आंवले के हलवे को खाने से आपको सर्दी जुकाम नहीं होता है। तो देखिए, इसे अच्छे से भूनेंगे। इसे आप घर पे बनाकर स्टोर कर सकते हैं और इसे थोड़ा थोड़ा खा सकते हैं आप। तो इसे अच्छे से भूनेंगे। ये देखिए, थोड़ा सा और भून लेंगे। इन सभी चीज़ों को मीडियम फ्लेम पर ही पकाना है। और इसमें अब ऐड करेंगे चीनी हमने 600 ग्राम ऐड किया है, यानी कि 2 कप। और चीनी को भी इसमें हम अच्छे से मिलाएंगे। चीनी जो कि थोड़ा पानी छोड़ती है तो इससे इसका कलर चेंज हो जाएगा। देखिए, इसे भी मिलाएंगे अच्छे से। आंवले खाने के बहुत फ़ायदे होते हैं। आंवला विटामिन सी से भरपूर होता है। पेट दर्द हर तरह के ये काम आते हैं। इसे कंटिन्यू चलाते रहेंगे और हमारे वीडियो को लाइक करना ना भूलें। और इसे कवर करके पकाएंगे हम 2 से 3 मिनट। इसे धीमी आंच पे पकाइएगा। तो देखिए, ओपन करके इसे चेक करते रहेंगे, चलाते रहेंगे। आंवला ज़्यादातर बच्चे पसंद नहीं करते, पर आप इस तरीके से बना के खिलाइएगा तो बहुत ही पसंद से खाएंगे और उनका स्वास्थ्य भी अच्छा होगा। ये देखिए, हमारा हलवा लगभग तैयार है। आप भी अपने घर पे बनाइए और बच्चे बड़े सभी अच्छे से खाते हैं। और इसे खाने से सर्दी जुकाम नहीं होता है, खांसी नहीं होता है। तो ठंड के मौसम में बनाइए और फैमिली के साथ खाइए। ये देखिए, हमारा हलवा तैयार है। तो आप इसे शेप भी दे सकते हैं, काट सकते हैं और इसे खाइए। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट कीजिए। फिर मिलते हैं। थैंक यू।